आज के दौर का सबसे बड़ा सच ये है कि इंसान मादी तरक्की के बावजूद बहुत बेकदर हो गया है। इंसानी जान की वैल्यू कम हो गई है। सैलाब की तबाहकारियों के दौरान लोगों को अमदाद देने में अखलास के बजाय नुमाइश वाला भागे। मौला अली के फरमान की खिलाफ वर्जियाँ करते हुए राशन के साथ सेल्फियाँ ली गई, जिसने नेकी को दिखावा बना दिया। इस इज़्ज़त अमेज़ तरीके ने भूखे को ज़िंदा रखने के बजाय इसकी गैरत, इसकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया गया। वो गैरत से ही मर गया। ये सूरत हाल अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गवर्नमेंट की